अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर खालिद है और मैं आपसे Z-Tech हायर ऑफिशियल स्टोर से मुखातिब हूँ। आज हम जो रेफ्रिजरेटर आपको इंट्रोड्यूस करवाने जा रहे हैं वो हायर का जंबो साइज़ 538 लीटर्स इन्वर्टर और वाईफाई से लैस शुदा ये रेफ्रिजरेटर आपको इंट्रोड्यूस करवाने जा रहे हैं। 538 लीटर्स को अगर आप कन्वर्ट करते हैं क्यूबिक फीट में तो ये तकरीबन 19.5 क्यूबिक फीट बनता है, जो कि इसे रेफ्रिजरेटर्स की क्लास में सबसे बड़ा रेफ्रिजरेटर बनाता है। तो आइए अब इस रेफ्रिजरेटर का आपको एक कंप्लीट रिव्यू देते हैं और अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। हायर 538 IoT रेफ्रिजरेटर ये डिजिटल इन्वर्टर रेफ्रिजरेटर है जो कि वाईफाई की टेक्नोलॉजी के साथ आता है और वाईफाई टेक्नोलॉजी की मदद से आप इसे अपने हायर की जो मोबाइल ऐप है उसके साथ कनेक्ट कर सकते हैं और इसे रिमोटली कंट्रोल कर सकते हैं। इसकी टोटल जो ग्रॉस कैपेसिटी होती है वो 538 लीटर्स होती है, तो जिसमें इसका रेफ्रिजरेटर का जो कंपार्टमेंट है वो 356 लीटर्स है और फ्रीज़र जो सबसे बड़ा इस वक्त मार्केट में जो इसका फ्रीज़र साइज़ है वो 152 लीटर्स है। अगर आप इसकी डायमेंशंस की बात करें तो ये 70 इंच हाइट होती है और 30 इंच वाइड होता है। डायरेक्ट कूलिंग में आता है और R600A गैस के साथ आता है जो कि इस वक्त इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है रेफ्रिजरेंट्स की कूलिंग के लिए। 538 IoT रेफ्रिजरेटर जो है वो इन्वर्टर ट्विन इन्वर्टर टेक्नोलॉजी के साथ आता है। ट्विन इन्वर्टर टेक्नोलॉजी से मुराद ये है कि इसके रेफ्रिजरेटर सेक्शन में भी टर्बो कूलिंग फैन आता है और फ्रीजर सेक्शन में भी टर्बो कूलिंग फैन आता है। इसके अलावा इसमें ह्यूमिडिटी कंट्रोल सिस्टम दिया गया है जो कि आपके फ्रेश बॉक्स में आता है और इसमें अगर आप फल और सब्जियां वगैरह रखते हैं तो वो नॉर्मल से ज्यादा देर तक फ्रेश रहती हैं। ASPE स्टेरलाइजेशन टेक्नोलॉजी इसमें यूज की गई है जो कि एडवांस स्टेरलाइजेशन प्रोसेस एक्सपर्ट के नाम से है और ये आप जो भी खाने और अपना शाय खुर्दनोश यहाँ पे रखते हैं रेफ्रिजरेटर में तो वो कंटिन्यूसली उनके ऊपर जो भी जर्म होते हैं उन्हें वो किलिंग करने में मदद देता है। अगर रेफ्रिजरेटर सेक्शन की बात करें तो इसमें आपको 3 ग्लास शेल्व्स मिल जाते हैं और 2 फ्रेश बॉक्स मिल जाते हैं। डोर की बात करें तो आपको स्पेशल जोन बॉक्स मिल जाता है जिसमें आप अपने ब्यूटी आइटम्स या अपनी मेडिसिन वगैरह रख सकते हैं। इसके अलावा आपको एग ट्रेज मिल जाती हैं और वाटर बॉटल्स रखने के लिए आपको डोर में काफी सारी स्पेस मिल जाती है। इसी तरह अगर रेफ्रिजरेटर की बात करें तो इसमें आपको 2 ग्लास शेल्व्स मिलते हैं जो कि अच्छी भली कैपेसिटी आपकी हैंडल कर सकते हैं और इसी तरह आपके फ्रीजर जो डोर है उसमें भी आपको बॉटल्स के लिए स्पेस मिल जाती है। 10 इयर्स कंप्रेसर वारंटी और 3 इयर्स इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स की वारंटी के साथ आता है। थर्मोस्टेट की अगर बात करें तो इसके फ्रंट पे फ्रीजर डोर के ऊपर आपको डिजिटल थर्मोस्टेट दिया जाता है जो कि बहुत ही प्रिसाइज कंट्रोल आपको प्रोवाइड करता है। इसके अलावा इसमें डिफरेंट प्री बिल्ट फंक्शंस आते हैं जिसमें इको और सुपर फ्रीज और सुपर कूल के नाम से फंक्शंस आते हैं। इको का फंक्शन जो है आपको आपकी जो ज्यादा से ज्यादा एनर्जी सेविंग करता है। सुपर फ्रीज आप तब यूज करते हैं जब आपका फ्रीजर सेक्शन में लोड ज्यादा है, आपने सामान ज्यादा रखा है और आपको जो इसकी पावर है वो बढ़ानी है ताकि जल्द से जल्द टाइम में ज्यादा से ज्यादा फ्रीजिंग कर सके। और इसी तरह सुपर कूल का जो फंक्शन है वो आपके रेफ्रिजरेटर सेक्शन में फ्रिज सेक्शन में काम करता है कि आपने अगर उसमें लोड ज्यादा डाला हुआ है और आप ज्यादा पावर दे के रेफ्रिजरेटर से उसे कूलिंग करवाना चाहते हैं तो आप उस सूरत में सुपर कूल का फंक्शन ऑन करते हैं। हायर कंपनी क्लेम करती है कि अगर आप इसके रेफ्रिजरेटर सेक्शन में किसी भी कॉर्नर में कोई भी आइटम रखते हैं तो पूरे कंपार्टमेंट में ±1 डिग्री का डिफरेंस होता है, विच मीन्स कि अगर आप रेफ्रिजरेटर सेक्शन में किसी भी जगह अपना फल सब्जियां गोश्त वगैरह रखते हैं तो वो ऑलमोस्ट सेम टेम्परेचर पे होंगे। अगर प्राइस टैग की बात की जाए तो 538 IoT रेफ्रिजरेटर जो है जो कि 2 कलर्स में आ रहा है, ब्लैक और ग्रे कलर में। तो प्राइस टैग की बात करें तो मार्केट में इस वक्त 145,000 1,45,000 इसकी प्राइस चल रही है, लेकिन आपको ये रेफ्रिजरेटर Z-Tech ऑफिशियल हायर स्टोर से 128,000 1,28,000 में विद फ्री डिलीवरी प्रोवाइड किया जाएगा।
हायर के तमाम इन्वर्टर रेफ्रिजरेटर्स चूँकि लो वोल्टेज स्टार्टअप हैं, जैसे कि आजकल हर घर में सोलर इंस्टॉल्ड है, और अगर आपके पास मिनिमम 2 kV का सोलर सिस्टम भी इंस्टॉल्ड है तो आप ये रेफ्रिजरेटर उस पर ईजिली रन कर सकते हैं, क्योंकि हायर क्लेम करता है कि मिनिमम 105 वोल्ट्स भी अगर आपके पास आ रहे हैं तो उस पर ये रेफ्रिजरेटर काम कर सकता है। अगर इस वोल्टेज को देखा जाए, लो वोल्टेज स्टार्टअप को देखा जाए, तो आप इजीली इसे अपने सोलर सिस्टम पे रन कर सकते हैं। और चूंकि हायर का इन्वर्टर रेफ्रिजरेटर जो है वो ऑटोमेटिकली वोल्टेज से स्टेबलाइज करता है, तो इसके लिए आपको स्टेबलाइज़र की ज़रूरत भी नहीं होती।